हो गया। बाथरूम के अंदर कोई बोल रहा कि प्रेशर नहीं आ रहा है, तो 1 इंची की आपको कम से कम लाइन को डालनी है और बैंड की जगह आपको शू लगाना है। तो ऐसे ये झड़ी देकर के पाइप अंदर डालना है, ये फिट हो गया है। अभी क्या है कि प्रेशर डाउन नहीं होगा, इसे ये 2 शू बैंड लगाना पड़ेगा आपको। 2 शू बैंड लगाया है, कई लोग बैंड लगा देते हैं, बैंड लगाने से प्रेशर डाउन हो जाता है। तो यहाँ शू बैंड लगाए 2, जिससे एक बैंड बढ़ जाएगा। ये 45 डिग्री का है, तो प्रेशर डाउन नहीं होगा, प्रेशर फुल रहेगा। और बाथरूम में टूटियों में पानी आराम से आएगा, प्रेशर से आएगा। कोई प्रेशर पंप लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है।